बंदा एक पिछे आ रहा है गड्डी ते हुणे तुहाडे भरा नूं हिट करन लगा सी। एक खबीस का बच्चा है, इतनी गंदी ये ड्राइव चला रहा है ना। ये देखो जी BNC 9653, ये बिल्कुल समझ लो 1 इंच से मैं बचा हूँ, कोई हार्न नहीं बजा रहा, मैं अपने आराम से जा रहा हूँ। ये बंदा इतनी स्पीड से मेरे पास आया तो उतो इन्हें मैं क्या अच्छा था कि को नंगिया भी नहीं जा रहा। ऐसी शक्ल भी देख लो, ब्रेक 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 कोई पता नहीं किसी का भी भाई इतने मीटर शार्ट होए जानवर का अपने च वजह है। हैलो तो कोई पता नहीं है भाई मीटर शार्ट होए सीधा तुहाडे च ते तुसीं। वेलकम बैक टू अदर वीडियो जी। आज हम 2 साल के बाद दोबारा जो है वो ऑफिशियली बाइक का टूर कर रहे हैं। और आपके भाई की ये जो बाइक है 3 साल पूरे हो चुके हैं और अब मैं इसके ऊपर ट्रिप कर रहा हूँ। और जहाँ मैं जा रहा हूँ वहाँ पे इंशाल्लाह आपको इसका कंप्लीट रिव्यू दूंगा। मैंने 20,000 किलोमीटर ये बाइक चला लिया और इसके अंदर क्या क्या बुरी चीज़ें क्या क्या अच्छी चीज़ें वो सारी हम आपको बताएंगे। तो अभी हम अपना GoPro वाला सेटअप लगाते हैं और आपके साथ फिर सफ़र में बातें करते हैं। चलो जी, हम लोग मोटरसाइकिल पे बैठ गए हैं तो तुहाडे भरा ने सिर्फ और सिर्फ ग्लव्स पहने हुए हैं वाले। बाकी जो है अभी हमारे पास सेफ्टी गियर वाला सिस्टम नहीं है, पर हमने ऐसा चलाना नहीं है। तो तुहाडे भरा दी लाइट चेक करो जी एडिशनल उधर LED लवाई। ओए हाय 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 क्या बात है। अच्छा इसकी अपनी लाइट चेक कराऊँ, ये देखो ये इसकी अपनी लाइट है जो ठीक ठाक तेज़ है, जिसके ऊपर आपके भाई ने 4,000 रुपया ख़र्चा था। फ़िलहाल इसको हाई पे रहने देते हैं, कोई आगे से आ जाता है तो बंदा टिप्पर मार लेता है। इसको हम बंद करते हैं और इसको दोबारा ऑन करते हैं। ये देखो जी, अच्छा इस पर लो बीम है, ये हाई बीम है वाइट वाली, और एक आती है हाई लो इकट्ठी। देखो कितनी थ्रो है। अभी मैंने लाइट नीचे करवाई हुई है और ये डिपर ये चबलाई मारनी है नहीं मारना। हम इसको यहाँ पे रखते हैं और अब करते हैं स्टार्ट, क्योंकि जी मोटरसाइकिल भाई साहब छेती जड़े ना गर्म नहीं होंगे। चलो जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो जी रोड पे चढ़ गए हैं। अब सबसे पहला क्या काम करना है जी, मोटरसाइकिल को नाश्ता करवाते हैं, मतलब कि पेट्रोल डलवाते हैं और उसके बाद फिर इंशाल्लाह देखते हैं जी कितना सफ़र कवर होता है और उसके बाद फिर ब्रेक ले लिया करेंगे और ऐसे ही आपको बता देंगे। तो पहली डेस्टिनेशन जो है वो हमारी है जी यहाँ से सरगोदा की, और मोटरवे पे तो ज़ाहिरी बात है हम जा नहीं सकते, चित्र पड़ेंगे, तो वाया चन्योट ही हम सरगोदा जा रहे हैं। लो जी पेट्रोल की बारी पे आ गई है। मेरा वॉलेट किधर है? ये रहा जी वॉलेट, जेब खुली हुई है। तो जी नाश्ता करवा रहे हैं बाइक को। क्या आपको बताऊं, मैंने 2 साल बाद अपने बाइक के अंदर फुल टैंक करवाया। एने माड़े हालात हुए हुए भाई काफ़ी है। इसको ऐसे बंद करते हैं और इसको हम कर देते हैं 0। अच्छा एक और चीज़ बता दूं, ये 40 पे फिक्स हुआ है। इसके अंदर ना वो स्प्रिंग जो है ना वो ख़राब हो गया था, क्योंकि आपके भाई की जो अल्ट्रेशन है ना अगले टायर की, उसकी वजह से, तो इस वजह से फिर ये इधर ही फंसा हुआ है। तो माइलेज भी आप चेक कर लो, ये हमने कर दिया 0, 20,434। तो जी बाइक को नाश्ता करवा लिया हमने। नाश्ता करवा के अब हम निकल रहे हैं। ज़रा मिट्टी की शिद्दत चेक करें, भाई सफाई कर रहे थे, सफाई काम तो मिट्टी ज़्यादा उड़ा रहे, और आगे एक ट्रैक्टर जा रहा है वो उससे भी ज़्यादा मिट्टी उड़ा रहा है। मैंने असल में ना गर्दन को सारा कवर किया हुआ है ताकि हवा अंदर आए ही ना होने के बराबर, क्योंकि मैं बहुत बुरा बीमार हुआ था एक दफ़ा पहले, तो इसलिए जितना ओहो तेल ऑन करना भूल ही गया। अच्छा जितना एहतियात हो सके करो आप लोग। अभी पहले मुझे पसीना आया हुआ था तो अभी मैं जैकेट है ना वो नॉर्मल हो जाएगी। तो अभी तो हम शहर में हैं, शहर से बाहर निकलते फ़िलहाल तो स्पीड हमारी 50 पे है, ये 40 पे फिक्स है, इसकी टेंशन नहीं लेनी। बाकी सारी चीज़ें छोड़ें, आपके भाई का शॉर्टकट लेने का तरीका चेक करो। लेफ़्ट साइड पे भी कब्रिस्तान और राइट साइड पे भी कब्रिस्तान। बट मैं आपको बताऊं मेरा कम से कम नहीं तो 2.5 किलोमीटर का डिस्टेंस जो है वो कम हो जाता है, ये 1/2 किलोमीटर में। खैर कब्रिस्तान ख़त्म हो गया, मेन लारी अड्डा हमारा आ गया। यहाँ से अब हम जा रहे हैं जिस सरगोदा चन्योट रोड के ऊपर। रात को मोटरसाइकिल के अंदर 4 पंक्चर निकले पिछले टायर के अंदर, कितने अफसोस की बात है यार। ओला फंस गए से, फंस गए। देखें यार है वैसे की हरकत हुई। आदि मोटरसाइकिल जो 2 मेरी शहादत वाली उंगली है ना, इसके साइज़ का जो है ना वो पंक्चर निकला। अब मैं फिर फंस गया आके यार कादी बदमाशी है। चल यार चल अजीब गल है यार, जिथे दिल किया रोड ब्लॉक करके खड़े ट्यूबलेस, तो उसने हमारी जो है वो बचत कर गई। चलो जी अब जा रहे हैं जी, मेन रोड पे एंटर हो गए हैं हम। तो ये चेक करो यार, ये नया बन रहा है, कितना अच्छा लग रहा है। तो उस तो बाद तुसी देख लो अंदाज़ा कि की हरकतां कर रहा है। ये आगे खुद भी 2 दफ़ा लगते बचा है। ये इतनी रैश ड्राइव कर रहा है ना, आप सोच भी नहीं सकते।
लो जी, कैमरे का डर आप चेक कर लो कि आपको देख लो कहीं पे वो बंदा नहीं है। ये कैमरे का डर होता है। मैंने कैमरा जानबूझ के ऑन करके उसकी तरफ उंगली पॉइंट आउट की थी कि इसको पता लगे कि भाई इधर रिकॉर्डिंग भी चल रही है तो मेरे करतूत फटे जाने हैं। और मैंने गाड़ी का नंबर भी इसलिए बताया। अब जब से मैंने वीडियो बनाया, मैंने उसको इशारा किया ना, पॉइंट किया, उसके बाद मैंने बंदा नहीं देखा। वेलकम टू जी चिन्योट सिटी। जो भाई जो हैं चिन्योट से हैं, अगर कोई वीडियो देख रहा होगा तो आप सब लोगों को मेरा सलाम है। यहाँ पे वैसे एक ही इंडिकेटर रहता है तो हम लोग सीधे निकले सरौदा की तरफ, राइट साइड पे पिंडी बटियाँ। तो चिन्योट वालों को जी मेरा सलाम। पहला दरिया तो छोटे छोटे पहाड़, आगे है जी मोटरसाइकिल थे। ओए टूरिस्ट पॉइंट, अरे क्या बात है। वैसे अभी तक हमने ऑलमोस्ट 50 किलोमीटर कर लिया होना। 5 मिनट के लिए ज़रा सांस ले लूँ फिर चलते हैं। थकावट नहीं है, बट बम्स जो है ना वो थोड़े से सुन्न हो गए हैं। ये देखें जी, इस तरह का कुछ सेटअप हमने बनाया हुआ है और इसको मैं थोड़ा सा ऊपर कर लेता था। पर है ना, ये चेक करें, ये सारी मिट्टी है जो अभी मैंने रोड से पीछे आते हुए ऑब्जर्व की है। खैर अभी जी 7 बजे हैं और मैंने सिर्फ 2 मिनट का ब्रेक लिया है। साथ ही आगे वो टूल प्लाजा है और यहाँ से फिर मैं निकलूँगा। एक मेरे पास ये बॉक्स है, इसके अंदर शूज़ और शापर थोड़ा सा ये फट गया है, तो इसको जो है हम लोग यहाँ से उठा के तो ऊपर बांध लेंगे, ये ना और रास्ते में टूल ही उड़े। एंड अल्हम्दुलिल्लाह जी वी आर बैक ऑन ट्रैक। और ये बड़ा प्यारा रोड है, बहुत मज़े का है। बट कभी भी आओ यहाँ पे रात को ना आना मगरिब के बाद, आप बहुत जलील हो गए। उसकी वजह ये कि वो आगे एक ट्रक नज़र आ रहा है ना, इनकी लाइनें लगी होती हैं 5-5 किलोमीटर की, 6-6 किलोमीटर की। यार धुंध सी आ गई है, देखो ना, इधर भी देखो और इस तरफ भी देखो। पता नहीं मैदानी इलाका शायद फसलों की वजह से है। तो ज़रूर करो एहतियात जब भी चलो। बहरहाल अब रोड बहुत मज़े का यार, बहुत मज़ा आ रहा है बाइक को चलाने का। और जी हम लोग अल्हम्दुलिल्लाह जी सरगोदा से तकरीबन कोई सैलों के 8-9 किलोमीटर पीछे रह गए हैं। पहाड़ आने शुरू हो गए हैं। अब यहाँ से क्या करना है, एक पहाड़ आता है एंड पे, वहाँ से मैंने मुड़ना है। लेकिन अचानक से ना ट्रैफिक काफ़ी तेज़ हो गई है, ट्रक काफ़ी ज़्यादा आ रहे हैं। वैसे अमूमन सुबह के टाइम ये रोड खाली होता है, रात के टाइम सारी कसर निकाल लेते हैं, मौसम की वजह से है। तो मैंने क्योंकि इस तरफ को मुड़ना है, मुझे उन्होंने कहा था जब लास्ट पहाड़ आएगा उससे 1 किलोमीटर आगे जाके राइट को ट्रक्स मुड़ रहे हैं तो आपने सीधा सरगोदा सिटी मतलब बाहर से क्रॉस कर लेंगे। उसका फ़ायदा ये है कि मेरा जो है ना वो टाइम बचेगा। अभी स्कूल का टाइम हो रहा है ना, तो बाइक्स गुज़र रहे हैं, रिक्शे गुज़र रहे हैं, तो वो सारा मुझे फ़ायदा हो जाएगा कि अच्छा जी ये एक रोड आ रहा है जो बड़ा मुझे नज़र आया। तो हम लोग आज पहली दफ़ा इधर एंटर हो रहे हैं। वैसे मूवमेंट में सीधा चला जाता, बिल्कुल पास आगे 2 किलोमीटर 3 किलोमीटर आगे सरगोदा है। तो मुझे किसी ने कहा था ट्रक्स आ रहे होंगे, तो अब इधर आ गए। रोड बिल्कुल नया बना हुआ है, तो अगर इधर से आ गया तो समझ लो सारा सरगोदा शहर हम निकल जाएंगे ना। यार तो फिर वापसी का ऑप्शन तो है ही है, फिर वापस इधर से आगे। ओए होए बाबा जी क्या रोड है, क्या बात है रोड की, मज़ा आ गया कसम से। अच्छा बस लेफ़्ट साइड पे गंदा खाला भी है, शौकियाँ नहीं मारनी क्योंकि मोड़ आ रहे हैं ऐसे ना, और ट्रैफिक भी बड़ी वाली चल रही है। ओ जी हम पहुंच गए जी, लाहौर रोड आ गया। मैं आप ही ब्रेक लगा ली, मैं कहा यार गड्डी वाला जल्दी जा रहा। ये जी सीधा सरगोदा शहर में जाता है और यहाँ से बसें आती हैं, बसों का लाओ नहीं शहर में जाना। तो जो राइट जा रहा है वो सामने वो सीधा जा रहा है जी सियाल मोड़ मोटरवे के ऊपर, जिसको कहते हैं सरगोदा लाहौर रोड। हम लोग जा रहे हैं सीधा और यहाँ से तकरीबन आप कह लो 13-14 किलोमीटर है। 13-14 किलोमीटर के बाद आपने सरगोदा शहर को अल्लाह हाफिज़ कह देना है और हमने निकलना है सीधा जाल चकियाँ। और अगली डेस्टिनेशन है जी हमारी जोहराबाद। जोहराबाद से आगे फिर मैं आपको बताता हूँ कहाँ जाना है हमने। ओके जी अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग जी सरगोदा सिटी सारा क्रॉस करके पहुँचे हैं जी जाल चकियाँ स्टॉप के ऊपर। और अब मेरी काफ़ी ज़्यादा बस हो गई है। उसकी वजह यह है कि मैंने ब्रेक नहीं लिया, बाइक चल गई है जी 104 किलोमीटर। और मेरा ख्याल है पिछले 60 किलोमीटर से मैंने बाइक चलाया, रोका नहीं है। और इधर कहीं से ना चाय पी ली जाए, मेरा दिल है कि नाश्ता मैं ना करूं पर चाय पी लूं, पर कहाँ से पीऊं, इधर बना कौन रहा है, इधर नहीं है कोई। इधर वैसे होटल बहुत हैं लेकिन चाय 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 वो चाय नहीं लभनी आपां नूं। अच्छा मैंने अभी लिया एक छोटा सा ब्रेक, मैंने कहा यार रुक जाओ, चाय शायद तो मिल नहीं रही, तो वैसे थोड़ा रेस्ट कर लेते हैं। आपको मिट्टी का मैं अंदाज़ा बताता हूँ, ये गोबरों के ऊपर आप चेक करो मिट्टी, और उसके बाद आप ये मेरी जैकेट चेक करो, सारी की सब इतनी ज़्यादा मिट्टी है यहाँ पे। मतलब जो पीछे चिन्योट वाला रोड था वहाँ पे इतना बुरा हाल है।
और जो ग्लव्स हैं वो भी माशाल्लाह मिट्टी से भरे हुए हैं, कोई चीज़ छोड़ी नहीं है। तो खैर ये है कि अभी मैं यहाँ पे रुका हूँ। मैंने कहा चलो थोड़ा सा ना ज़रा मैं अपने आप को सीधा कर लूँ, टांगे टूंगे ज़रा सेट हो जाएँ। उसके बाद कहीं रुकते हैं, वहाँ से पीते हैं चाय और फिर यहाँ से इंशाल्लाह निकल जाएंगे। ओके जी, 130 किलोमीटर बाइक चला के हम लोग आ चुके हैं जी शाहपुर शहर, जो कि लेफ़्ट साइड पे है, और हमने जाना है सीधा। इससे मेरा ख्याल है 4 या 5 किलोमीटर आगे जाके वो आ जाता है झेलम ब्रिज, दरिया जो आता है, ठीक है, और रिवर झेलम, और साथ ही आगे खुशाब है, वो स्टार्ट हो जाएगा और वहाँ पे हम लोग रुक के चाय पियेंगे। क्या बात है, मैं अमूमन यहाँ से सुबह सुबह कभी गुज़रूँ गाड़ी पे तो नहीं लगता, तो बाइक पे मुझे था कि आसानी से गुजर जाऊँगा, बट बाइक पे अंदर भी वही आपको मसले मसाइल आ रहे हैं। असल में ना अभी स्कूल कॉलेज का टाइम हो गया है ना, तो उस वजह से भी रश काफ़ी है, बल्कि हो गया अब तो गुजर गया होना है, जितना मेरा ख्याल है कि 9 सवा 9 हो चुके हैं, आइडिया है, क्योंकि घड़ी मैंने नहीं लगाई है। ऑलराइट जी, दूसरा दरिया आ चुका है, ये है जी रिवर झेलम, और इसका भी अब सेकंड पुल बन रहा है। वाह, इसमें पानी है भाई, पानी। मैं जितने दफ़ा भी यहाँ से गुजरता हूँ ये सूखा ही होता है, तो ये सेकंड पुल बन रहा है, ये बन जाए तो बहुत अच्छा है। उसकी वजह ये है कि इधर ट्रैफिक बहुत ज़्यादा होती है, और साथ साथ ये दूसरा दरिया है जी, पहला चनाब आता है, जो बिल्कुल ही चन्योट आपने क्रॉस करना साथ ही आ जाता है, चन्योट के साथ ही है, और ये सेकंड है, इसके बाद कोई नहीं है। हम हैं टूल फ्री बंदे, आज कोई टूल नहीं दे रहे, मोटरसाइकिल फ्री होता है। छोटी सी एक झील टाइप बनी हुई है, और यहाँ पे बोर्ड लगा होता है खुशाब झील, बट ये झील नहीं है, आप इसको छप्पड़ कंसीडर करें। उसकी रीज़न ये है, छप्पड़ इस तरह है कि अगर आप खुशाब से ऊपर जाते हैं ना, जो है सोन वैली, वहाँ पे आपको झीलें मिलती हैं पहाड़ों के सेंटर में, जो कि आपको आ गई वो सामने, ये देखें ज़रा, ये है खुशाब डोडा, आगे पता नहीं कौन सा है, ये यहाँ पे हैं। उसके बाद राइट साइड पे वो देखें जी, डोडा हाउस, बाबा स्वीट्स, आगे अनवर डोडा, अनवर का डोडा सबसे पुराना कहते थे, अब ये अनवर, आगे फिर खुशाब, अनवर, मुझे समझ नहीं आती, यहाँ पे भी है, आगे भी है। इधर थोड़ा सा मसला भी बना था, एक यहाँ पे है जिसके ऊपर सिर्फ लिखा हुआ है ट्रेडमार्क, और बाकी सारे जो हैं वो ऐसे ही हैं। मैं यहाँ से आगे एक शॉप है, वहाँ से लेता रहा हूँ, तो वो यहाँ पे है, ये वाली, इस शॉप पे मैं लेकर आता हूँ। इन्होंने भी नाम चेंज कर लिया, पहले इन्होंने बोर्ड उतार के अनवर डोडा लिखा हुआ था, लेकिन मेरा ख्याल है यहाँ पे कोई केस वगैरह हुआ होना, इनके ऊपर मसला बना होना, तो इन्होंने फ़ौरन ना उसको चेंज कर लिया। भाई साहब, हमारी चाय आ गई, और चाय देख के जो दिल को सुकून हो, तो कैमरा लगा दिया चार्जिंग, और यहाँ भी बड़ा हुआ है, हर चीज़ गंदी हुई पड़ी है भाई, बहुत मिट्टी है, हेलमेट का सत्यानाश हुआ हुआ है। 12 चाय पीते हैं जी, इंजॉय करके। अल्हम्दुलिल्लाह जी, हमारा जो है वो नाश्ता सिर्फ चाय वाला हुआ है, बिस्किट हमें मिला नहीं था तो उससे भी कुछ फ़र्क पड़ गया, सुकून हो गया जिस्म को, क्योंकि मैंने कुछ भी नहीं खाया पिया था, और हम सुबह सुबह नाश्ता कर लेते हैं। तो अब हमारी बाइक जो है वो 141 किलोमीटर चल चुकी है। अभी हम जा रहे हैं जोराबाद, यहाँ से थोड़ा सा ही है, बस 6-7 किलोमीटर है। जोराबाद से हमने आगे निकल जाना है कायदाबाद के पास जाना है। जो लोग इस इलाके को जान के उनको पता होगा, तो कायदाबाद से थोड़ा सा पहले से ही मुड़ेंगे हम लोग। अच्छा, आपको एक मज़े वाली चीज़ बताता हूँ, बाइक ट्रैवलिंग का मैं तो ज़ाहिरी बात है करता नहीं हूँ, ठीक है, ये मेरा दूसरा ट्रिप है प्रॉपर इस बाइक के ऊपर, जो मतलब मैं लंबा डिस्टेंस पे जा रहा हूँ। तो जब आप घर से निकलते हो ना, बंदा उस वक्त बिल्कुल फ्रेश होता है, एनर्जेटिक होता है, बंदा कहता है जी है मैं जावांगा इतना ही। लेकिन ज़ाहिर बात है, जब आप एक सर्टेन डिस्टेंस कर लेते हो, जब आप 50-100 किलोमीटर तकरीबन करते हो ना, फिर आपको ज़ाहिर बात है हवा भी पड़ रही होती है, जिस्म भी थोड़ा थक जाता है। उस वक्त बंदे को पता लगता है कि यार नहीं, इतना आसान भी नहीं है। ये मैं आपको चीज़ बता दूं, अगर आपको शौक़ है ना बाइक ट्रैवलिंग का, फिर आप जैसे मर्ज़ी करो, तो ठीक है। अब जैसे मतलब मेरा ख्याल है कि वाइड लाइन्स बाय इब्रार भाई, उनसे अच्छा कोई ट्रैवलर यूट्यूबर है ही नहीं पाकिस्तान में, तो नहीं हो सकता, मतलब जिस लेवल का वो बंदा है। मतलब उन्होंने तो कॉन्टिनेंट ही पूरे मतलब बाइक ट्रैवलिंग को डाले ना, यूरोप, एशिया, अफ्रीका अभी जो उनका आया था, और अब वो गए हुए हैं जी इधर से मंगोलिया वाली साइड पे, अभी यहाँ से निकले अफ़गानिस्तान से आगे वो कहाँ पहुँचे गए हैं। तो वो बंदा है ना, वो मतलब कर रहा है ना, वो यूज़ टू है सोलो ट्रैवल। क्या मज़ा है यार उसका, बंदा अपनी एक लाइफ एंजॉय कर रहा है, आपको भी साथ शेयर कर रहा है। बाइक के अंदर चीज़ें देखते हो ना, वो आप गाड़ी के अंदर नहीं देख सकते। लेकिन जाहिर बात है, अब मैं चला रहा हूँ बाइक एक 70-80 की स्पीड पे, मुझे हवा भी पड़ रही है, मुझे थकावट भी थोड़ी थोड़ी हो रही है, तो बंदा थोड़ी देर बाद ना बंदा हो जाता है कि यार
इतना आसान भी नहीं है। तो इतना अच्छा सफ़र चल रहा है और सफ़र के दरमियान ये GoPro साहब को जो दौरा पड़ जाता है ना, पता नहीं क्या हुआ, हैंग हो गया है। और ये देखें ये लाइट चलाई जा रहा है, मुझे नहीं पता इसको क्या मसला है। अब इसकी बैटरी निकालता हूँ। और ये GoPro के अंदर मसला है, शायद मट्टी पड़ने की वजह से है। तो हम लोग इन दी मिडल ऑफ नोवेयर, मैं निकला ही था अभी, मेरा ख्याल है बाइक मैंने कोई 20 किलोमीटर चलाया है। तो ये चोरी साहब जो हैं ये बंद हो गए। तो अब इसको जो है मैं बैटरी निकालता हूँ। इसको ये मसला होता है GoPro के अंदर, ये चलता चलता मसला कर देता है। इसको हम बैटरी निकाल के दोबारा चलाते हैं। हेलो, उम्मीद है कि जी चोरी साहब ठीक हो गए होंगे। चलें जी स्टार्ट करते हैं। इसने मेरे ज़बरदस्ती 15 से 20 मिनट लगा दिए। मैंने बैटरी निकाली है, निकाल के इसको ऑन किया तो ये चल पड़ा। ये इसके अंदर मसला हो जाता है। अब मुझे नहीं पता इसके आगे वालों के अंदर के होता है कि नहीं, क्योंकि मेरा GoPro ज़ाहिरी बात है इसके आगे 3 मॉडल आ चुके हैं। तो हर साल तो नया आ जाता है, बंदा कितने का अपग्रेड कर ले। और फिर मैंने कहा यार इसकी बैटरी चेंज कर दो। बैटरी थी 47% और वो 47 से 0 पे ऐसे मिनटों में आती है। इसकी बैटरी को इतनी अच्छी होती नहीं। तो मैंने फिर वो नई बैटरी जो फुल चार्ज थी मैंने वो डाल ली। मैं कहा चलो कोई नहीं, हाफ से ज़्यादा डिस्टेंस हमारा कवर हो चुका है। तो इसका ये है कि चलो आगे जितना भी चलेगा उसमें कोई टेंशन नहीं होगी। बन गया रोड हो। मैं क्या बच गया। वैसे मैंने ऑफ रोडिंग ही आज बाइक पे करनी थी। तो ये नया बना है जी। ये जब मैं लास्ट टाइम इधर आया हूँ ये नहीं था रोड। अब उस साइड का आप देखो ना, तो आगे ट्रैक्टर गुजरा है, वो वाले साइड जो है वो सारी साफ़ कर रहे हैं। तो यही एक 5 किलोमीटर रह गया था। तो इसमें ये वाला पोर्शन है, इसके ऊपर सिंगल कोट लग चुका है। आगे कितने लगने वाले ये नहीं मुझे पता, और ये कहाँ तक है ये कोई नहीं। वैसे ये रोड टोटल 5 किलोमीटर तक टूटा है। ओ जी अल्हम्दुलिल्लाह हम ऑफिशियली जी इधर से उतर गए। या पढ़ लो जी नूरपुर। हमने ये इसको कहते हैं नूरपुर रोड। यहाँ से हमने 4 किलोमीटर जाना है। 5 किलोमीटर के बाद हमने छोटे रोड पे उतर जाना है। और ये भी रोड अभी बना है 5-6 माह के अंदर, पहले बहुत टूटा हुआ था। तो माशाल्लाह इस साइड पे बहुत ज़्यादा जो रोड्स हैं ना वो बनाए गए हैं पिछले 3-4 साल से। तो इससे वजह से ना जो ट्रैवलिंग है यहाँ पे बहुत आसान हो गई है। तो यहाँ पे ज़रा मोटरसाइकिलों से एहतियात करनी पड़ती है, क्योंकि इधर मोटरसाइकिल वाले देखते नहीं हैं लेफ़्ट राइट में कि क्या आ रहा है क्या नहीं। ओ जी आ गया जी ਤੁਹਾਡੇ ਭਰਾ ਦਾ फेवरेट रोड इदा कि बिल्कुल सीधा है। 29 किलोमीटर है, सीधा है। और एक एंड में जाके मोड़ आता है छोटा। मोटरसाइकिल पे कोई मसला नहीं। कार पे आता हूँ तो तब मसला ये होता था कि आगे से कोई गाड़ी आ गई है। छोटी गाड़ी का तो मसला नहीं, बड़ी आ गई तो आपको उतरना पड़ता है। तो वो थोड़ा सा ज़रा इरिटेटिंग होता है। अदरवाइज़ यहाँ पे रश भी कोई नहीं होता, मामूली सा रश होता है। और ये डिस्टेंस अगर मैं इस तरफ से जा रहा हूँ ना तो मेरा कम से कम 40 किलोमीटर का डिस्टेंस जो है ना वो कम हो जाएगा। अभी बाइक जो है वो 187 किलोमीटर चल चुका है अल्हम्दुलिल्लाह। यार मोटो व्लॉगिंग का हमेशा आपने देखा है कि लोग जा रहे हैं पहाड़ों में, नॉर्दर्न एरिया। कभी देखा है इस तरह भी कोई मोटो व्लॉगिंग करता है जितना थोड़ा भरा कर रहा है। भाई साहब ये जो स्टॉप है ना इसको कहते हैं अनवर चौक। यहाँ पे मूंगफली की मंडी लगती है। और फिर मैं ऑफ सीज़न आया हूँ यार, मेरी किस्मत। मैं जब आता हूँ या पहले आता हूँ या बाद में आता हूँ, बट यहाँ पे बहुत बड़ी मार्केट बनती है प्रॉपर। मतलब मूंगफली इस इलाके में बहुत होती है। और बाकी आपको सफ़ेदा नज़र आ रहा हो ना, सफ़ेदा यहाँ पे लोग बिज़नेस के तौर पे लगाते हैं। और इसकी लकड़ी जो है वो बहुत ज़्यादा यूज़ होती है, तो उसका काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा होता है। अल्हम्दुलिल्लाह जी हमारा रोड जो है ख़त्म हो गया 15.7, 15 और 13 28.7, 29 किलोमीटर ही तकरीबन हो गया। और अब मेरा जो डिस्टेंस है टोटल वो रह गया है 22 किलोमीटर घर तक का, मैं बता रहा हूँ। और ये आ गई बड़ी ही खूबसूरत प्यारी दरिया के साइज़ की नहर। अच्छा बाइक का एक फ़ायदा है, देखो ज़रा साइडों से गुजर जाओ, ठीक है। अब ये नहर देख रहे हो, ओ मछलियाँ पकड़ रहे हैं बंदे। इस पर अगर आपका दिल मानता है तो नहा लो। मैं तो कभी ना नहावा भाई, मुझे खौफ बड़ा आता। हालांकि ये कोई बहुत गहरी नहीं है नहर, जितनी बड़ी है ना साइज़ में उस हिसाब से ये कोई मैक्सिमम मेरे ख्याल में कोई 8-10 फुट होगी। 8-10 फुट बहुत हाइट होती है। अगर आपको तैरना नहीं आता तो मेरे ख्याल में 6 फुट भी काफ़ी है। बहरहाल ये दरिया से निकलती है और ये बहुत ज़्यादा मतलब जब चलती है ना जून जुलाई में तो इसमें पानी आता है बहुत ज़्यादा। उस वक्त पानी छोड़ते हैं ताकि मानसून के दौरान इसके अंदर पानी छोड़ देते हैं ताकि सैलाब जो है ना। और ये आधा दरिया तो यही नहर ले जाती है। ले जी सामने आ गया जी पुलिस चेक पोस्ट और हमने मुड़ना है लेफ़्ट। अगर आप राइट जाओगे तो 22 किलोमीटर आगे मियाँ वाली है और ये MM रोड है। सारे आप मियाँ वाली से लेके बहावलपुर आगे क्या कहते हैं, शायद रहीम यार ख़ान भी शायद उसी में आता है, तो सारे इसी रोड के ऊपर आएंगे। आपको अपने यहाँ से राइट मुड़ जाना है, ठीक है।
हमारा यहाँ से मोड़ यहाँ पे आ गया, लेकिन यहाँ पे मैं ना थोड़ा सा आगे कहीं जाके ना ब्रेक लूँगा, अभी नहीं, अभी मैं ठीक हूँ। और बाइक चल गया जी 221.7 किलोमीटर। मुझे ना इस दफ़ा मौका मिला ना, तो मैंने इस बस के ऊपर ना वीडियो बनानी है। मेरा बड़ा दिल करता है इसका रिव्यू करने को, लेकिन मैं आता हूँ, मुझे टाइम नहीं मुझसे मैनेज होता। ये देखो गोल बेडफोर्ड वाली बस, बेडफोर्ड। भाई साहब इधर साइड पे ही निकलो तो बेहतर है भाई। मैंने कल मोटरसाइकिल धोया है, इधर बहुत बुरा हाल है। ये रोड बन रहा है, पहले बहुत नीचे था, थोड़ी सी बारिश होती थी तो यहाँ पे नहर बनी होती थी, तो हम लोग साइड से गुजर जाए तो बेहतर है भाई। ऊपर बड़ी ट्रैफिक गाड़ियों के लिए ठीक है, अपने लिए ये चीज़ नहीं ठीक। इधर भी बहुत जंप है, पर उससे तो बेहतर है ना। चलो मिट्टी सही। ये जो आपको सोसाइटी नज़र आ रही है ये वाली, ये काफ़ी ज़्यादा बड़ी सोसाइटी बनाई है यहाँ पे। और ये इधर पंजाब का स्पीकर भी रह चुका है। खैर मैं नाम नहीं किसी का भी लेना चाहता। 3 किलोमीटर वैसे मेरा डिस्टेंस रहेगा, मैंने मुड़ जाना आगे से। तो लो जी, हमारा स्टॉप आ चुका है, हम यहाँ से मुड़ जाएंगे दाईं साइड पे। तो ये बड़ा फेमस अब बन गया है। जब मैं पहली दफ़ा यहाँ पे आया था तब तो ये रोड बन रहा था, तब छोटा सा रोड होता था और हर जगह पे उसके अंदर 1-1 फुट का गड्ढा था। ये है जी नहर, और नहर के साथ हम जा रहे हैं गाँव। यहाँ से एग्जैक्ट 5 किलोमीटर पे हमने घर पहुंच जाना है। तो बाइक है जी 235.5 पे, 40 पे इंशाल्लाह जो है वो पहुंच जाएगी जी। हमारा स्टॉप आ गया। तो वैसे तो फाटक आ गए है, पर आपके भाई ने शॉर्टकट लेना है यहाँ से, और यहाँ से हमने उतर जाना है। आज नहर बड़ी भरी हुई है। खैर वैसे इसके अंदर मछलियाँ भी हैं। ये वो शहर वाली तो नहर है नहीं कि जिसके अंदर आप हाथ डालोगे तो आपको डाइपर मिल जाएगा। तो यहाँ से ना रेलवे वाले आते हैं, इसको ख़त्म कर देते हैं, लोग की फिर सफाई मिट्टी डाल देते हैं। वैसे है ख़तरनाक है, क्योंकि ट्रेन यहाँ से गुज़रती है तकरीबन कोई हर ये मस्जिद के साथ ही। तो अल्हम्दुलिल्लाह जी हमारी अच्छी जर्नी रही है। मस्जिद की माशाल्लाह रेनोवेशन हो रही है, टाइल्स पहले आई हुई थी, अब लगनी शुरू हो गई हैं, और हम लोग पहुँच चुके हैं। और ऐसा कोई नहीं थकावट हुई मुझे। शुरू में मैं जब वहाँ पे सरगोदा के पास था तब मुझे थोड़ी सी चिड़चिड़ाहट होनी शुरू हुई थी। अब मुझे वैसे भी पसीना आ रहा है, तो मैंने उनको बोल दिया था। वैसे आमतौर पर वो रिसीव करने आ जाते होते हैं इधर, मैंने मना कर दिया था। मैंने कहा अब ना हो। तो हम लोग जो है अपने इधर पहुँच चुके हैं घर। ये जी लेफ़्ट मुड़ते सारी साथ ही आगे घर है। तो ये थी वीडियो, बाकी डिटेल वीडियो आपसे बाद में शेयर करेंगे इंशाल्लाह। गैस करें आपका भाई जो है वो कहाँ पे एंजॉय करने आया हुआ है। कल के व्लॉग के बाद आज हम लोग बाइक की डिटेल वीडियो बनाना चाह रहे थे, और जिस जगह मैं बनाना चाह रहा था आज मुझे एग्जैक्टली वो जगह मिल गई है। वैसे वो जगह मिलती नहीं है, यहाँ पे हमेशा पानी होता है जहाँ पे मैं खड़ा हूँ। मैं आपको लोकेशन दिखाता हूँ, ये चेक करें ज़रा बाइक में कहाँ पे ले गए हैं। अमूमन यहाँ पे गर्मियों में आ जाए तो आपको यहाँ पे पानी नज़र आएगा, क्योंकि ये सारा दरिया का हिस्सा है। और मैं जब भी आता हूँ तो वो जो सामने आपको नज़र आ रहा है उस पॉइंट तक हम लोग आते हैं। वो बान है सेफ्टी वाला, तो उसके अलावा हम लोग आ नहीं सकते, तो इसको हमने यहाँ पे खड़ा कर दिया। अब मैं इसका डिटेल वीडियो जो है वो बनाने आया हूँ, बट एक दफ़ा सीन जो है उसको एंजॉय कर लें कि कितना खूबसूरत यहाँ पे सीन है। उसके बाद बाइक की जो वीडियो वो बनाते हैं। तो ये सारा ये देख लें दरिया के अंदर है। तो जब ज़्यादा अभी सर्दी आनी है दिसंबर में, तो इन्होंने यहाँ से सारी रेत जो है वो निकालनी शुरू कर देनी है। कुछ लोग यहाँ पर फसलें भी लगा लेते हैं, क्योंकि सारा दरिया के अंदर आ चुका है।